हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप देख रहे हैं साइमरान कुक चैनल। तो गाइस आज इतने दिन बाद मैं व्लॉग बनाने की मेरी ये वजह है क्योंकि मेरी ये जो सी तीत है जो सा वो टूट गया हुआ, बहुत पेन हो रही है। तो मैंने कहा क्यों ना व्लॉग फिर भी बनाते हैं। तो मैं डेंटिस्ट के पास भी गया था, तो इधर वाला खोर जो सा दांत का वो भरवाना है मैंने, और इधर वाला जो सा है वो उन्होंने कहा कि अब निकल तो गई है दांत, तो कोई बात नहीं, तो दर्द तो होगी। ये देखिए इधर वाली साइड भी आपको सूजी नज़र आ रही होगी। तो कह रहे हैं कि 2-3 दिन के अंदर अंदर वो क्लियर हो जाएगी। दवाई वगैरह लेके आना, लगाने वाली भी और खाने वाली भी। चलिए अभी चलते हैं छत पे और आपको मैं अपने सेटअप भी दिखाता हूँ और अपने जानवर भी। चले ये हमारे दाने वाली आज माशाल्लाह से बहुत प्यारी धूप भी निकली थी। तो कहीं भाई मुझे कह रहे थे भाई छत की सफाई करो, छत की सफाई करो, तो मैंने छत की सफाई भी कर दी हुई है। चेक करें कितनी प्यारी छत है, अब फुल क्लियर नज़र आ रहा है। चलें अब एक एक को खोलते हैं और दाना वगैरह डाली जाते हैं। फाइनली मैंने खोल दी है, चेक कर सकते हैं आप। ये पानी पी रहे हैं आते साथ। माशाल्लाह अब पानी उठा देते हैं इनसे, क्योंकि दाना नीचे से उठा के खा पी ले। नीचे दाना रात को मैं लेट आया था अकेडमी से, तो फिर इन्हें मैंने रोशनी लाइट चला के दाना वगैरह खिलाया था, तो इन्होंने कुछ नीचे भी गिराया हुआ था। तो ये खाते हैं और ज़रा चलें फिरेंगे तो फिर ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। तो आज मैं कहता हूँ कि अपने बड़े मुर्गे पट्ठे को भी इनके साथ ही खोल देते हैं। चलें उसको भी खोलते हैं, क्योंकि मैं ज़्यादा बड़ा व्लॉग नहीं बनाऊंगा, क्योंकि फिर अब दर्द होना शुरू हो गया थी इसमें, इसी वजह से। फाइनली गाइस मैंने खोल दिया। ये चेक करें, लड़ना शुरू हो गए हैं पीछे। मैंने खोल दिया फाइनली गाइस, ये चेक करें। एक ये है, एक ये है, एक ये मुर्गी है और वो पीछे बड़ा मुर्गा घूम रहा है। चलें गाइस अब इनको अंदर ही दाना वगैरह पानी वगैरह डाल के और बंद करते हैं। फाइनली मैंने उनको बंद कर दिया है अपने सेटअप के अंदर। और ये जो हमारा पट्ठा है इसका भी दाना अंदर गीला वगैरह करके पानी डाल के रख दिया है। चले इन्हें बंद करते हैं और सेटअप क्लोज करते हैं। नीचे जाके मैं अपने तोते और तोतों के बेबीज दिखाता हूँ आपको जाके नीचे। चले पहले इनको बंद कर लेते हैं भाई, फिर चलते हैं मैजिक के साथ ही जाए। माशाल्लाह से खाने लगा हुआ, चेक कर सकते हैं आप। माशाल्लाह अल्लाह बुरी नज़रों से बचाए। चलें अब मैं सेटअप बंद करके आपको मिलता हूँ। तो मैं फाइनली उन्हें बंद कर आया हूँ। अब गाइस चलते हैं नीचे मैजिक के साथ। चले अब मैं चलता हूँ मैजिक के साथ। बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा है। तो गाइस ये चेक करें यार, मैं नीचे आ गया हूँ। पैरट ये रहे हमारे, और इनके बेबी एक वो कॉर्नर में है और एक ये है बेबी इनका मिट्टू। ओ चेक करें, मैं अभी बाहर निकाल के आपको दिखाता हूँ। अभी करें गाइस, ये देखें ये 2 बेबीज है माशाल्लाह हमारे। ओ भाई पीछे ना करो, ओ भाई भाई भाई, ओ भाई मेरे बैग के पीछे आ गई ये। ओ देखो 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 गाइस, इसके काम देखो, काम देखो। किधर है? पीछे ना, पीछे ना, नो नो उसको काटी कर देगा। माशाल्लाह चेक करें ये दोनों बेबीज मेरे हैंड में आ चुके हैं भाई। टेम करेंगे इंशाल्लाह हम इनको। तो आज का मेरा जो सा थंबनेल होगा यही होगा। आई होप ये छोटा सा व्लॉग आपको पसंद आया होगा। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ओके खुदा हाफिज़, बाय।